गाइस तो आप देख सकते हैं कुछ गाइस यहाँ का नज़ारा आप देख सकते हैं, पूरा पानी में दबा हुआ गाइस। पूरा साइड लगाई नहीं होना ये सो डांस हम रखा से होती है पूरा गाइस यहाँ पर भी पानी का पूरा वो तो पूरा साइड दिखे डाम डूम बेजान रखा मिडिल दिखे नो डाम থেকে দূর করে নো गाइस ये वो तो कत लोग दी डाम रखा वो तो गाइस यहाँ पर खाली माथा वो सुनो बता। तो गाइस ये थी आज की वीडियो जो कि आप तक मुझे पहुंचानी थी। आप देख सकते हैं यूट्यूब पे इस चैनल को लाइक करें, शेयर, क्योंकि ये बिल्कुल लाइव है, पूरा ओरिजिनल। मैं आपको चारों तरफ दिखा सकता हूँ इस मोहल्ले के अंदर पानी कहाँ से गया हुआ है गाइस। इस पास के नज़ारे और अभी पानी पहुँचता हुआ मोहल्ले के अंदर। ये बुलडोजर जो पानी में डूब चुकी है गाइस। गाइस ये देख लो गाइस, पानी में डूबा हुआ है मोहल्ला। सामने दिखा तो गाइस मैं आपको, ये जेसीबी गाइस यही से पानी आई है, यही जगह है गाइस। गाइस आप देख लो सामने मोहल्ले के अंदर पानी जाती हुई दिख रही है कम से। गाइस बराक ब्यूटी चैनल की तरफ से आज ये सब आप देख सकते हो किस तरह पानी का प्रभाव बढ़ता हुआ। और ये गाइस हर कोने कोने में पानी पहुंच चुका गाइस। हम अब नदी की तरफ जाते हुए गाइस आपको दिखाते हैं। ओह क्या मज़ेदार लुक व्यू है गाइस। ये अभी यहाँ नदी के किनारे ये सब घर है और इन घरों में पानी धीरे धीरे पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। आप देख सकते हो उनके घर के अंदर पानी घुस चुका है। बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है लोगों को। गाइस यहाँ गाइस यहाँ भी एक बड़ी सी घर कंक्रीट का बना हुआ है, ये भी पानी में धंसा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाड़ी वोड़ी सब पानी में धंसा हुआ है गाइस। तो एक बार हर हर गंगे गाइस आप देख सकते हैं यहाँ के पेड़ पौधे सभी पानी में डूबे हुए हैं गाइस। गाइस ये नदी बहुत विशाल है। गाइस आप देख सकते हो चारों तरफ के नज़ारे, पूरा मतलब पानी में धंसा हुआ है सारा। और गाइस यहाँ पे हमारे भाई फोटो खींच रहे हैं और आप सब देख सकते हैं गाइस। व्यूज़ बहुत अच्छा आ रहा है, अच्छा व्यूज़ आ रहा है। बोर्ड में हम काफ़ी मतलब इंजॉय कर रहे हैं इस नाव के ज़रिए। हम काफ़ी আমি জান বাসাইলে তোমার মোবাইল যাইব গেলে মিশনের মোবাইল যাইব আমার কিচ্ছু যাইতো না এর মধ্যে মোবাইল প্লাস্টিক নাই আমার নৌকা তো আমি বাসাইলে আমি পুরো গ্যারান্টি কইরাম। আমি নৌকা উঠিলো নৌকার মধ্যে দূরে দূরে যাই মনে কাছে যদি আগে আমি দূরে বুঝাম नौका रे जेते दितम ना নৌকা আমি যাইতে দিতাম না। गाइस ये देखो ये पब्लिक टॉयलेट पानी में डूबी हुई है। ये नदी के किनारे, ये नदी के पास ही के व्यूज़ है गाइस। ये देखो गाइस ये मोहल्ले किस तरह पानी में डूबा हुआ है। यहाँ पानी का कहर लोगों की ज़िंदगी पर असर करता हुआ दिख रहा है। लोगों ने सर्वाइवल्स के लिए बहुत तकलीफ कष्ट में हैं और सब सर्वाइव कर रहे हैं गाइस। पानी की बढ़ती हुई कहर के कारण बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है यहाँ पे लोगों को, खाने पीने के और कामकाज के भी बहुत फांदे पड़े हैं। पानी का कहर बढ़ता हुआ शहर की तरफ हर जगह हर चौराहे पर पानी।
यहाँ तक कि वाहन का यातायात तक बंद हो चुका है इस पानी की कहर की वजह से। आप देख सकते हैं चिड़िया को भी अपना खाना नहीं मिल रहा इस पानी की वजह से। इतना हर घर मोहल्ला पानी में डूबा हुआ है। सबकी ज़िंदगी में हाय हाय मची हुई है। सब परेशान हैं। सबको सिर्फ सबको अपना जीवन चाहिए, खुशी खुशी। खतरों का खिलाड़ी है हम। खतरों से हम लड़ते हैं। हम अपने वीडियो खींचना बहुत मुश्किल हो रहा है, लेकिन दोस्तों आपका ये दोस्त आप तक ये पैगाम पहुंचा के हम जहां से आए थे वही जा रहे हैं गाइस। और आपको हमने इस वीडियो के अंदर हर वो जगह, हर वो घर और हर वो चौराहा दिखाया जहां पानी ही पानी है। तो गाइस हमें उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आए और आपकी तरफ से हमें अच्छा रिस्पांस मिले और बराक के हर एक कोने में जाके हम देशवासियों का हाल परिचय आपसे करवा सके, उनकी ज़िंदगी कहानी बता सकें। इसके लिए गाइस वीडियो को ढेर सारे लाइक दे, कमेंट करें और शेयर करें गाइस। मैं अब गाइस मैं यहाँ पे हूँ, आप देख सकते हैं बनाना पेड़ के नीचे। गाइस बहुत कठिनाइयों का सामना करते हुए मैं वीडियो खींच रहा हूँ, आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको देखने को मिल सके गाइस। यहाँ आप देख सकते गाइस, ऐसा कुछ व्यूज आ रहा है गाइस। ओके गाइस, तब तक के लिए निर्भयता दखास खाने फागल सुधा वीडियो उठाइराम गाइस सुनास ना नहीं